गाइस वेलकम बैक टू शान गेमिंग। तो ये है हम लोग का नेक्स्ट वीडियो जहाँ पर ऑद्रिज के साथ मैं खेलूंगा शॉटगन ओनली। तो देखते हैं हम लोग के साथ क्या क्या होता है। आप लोग को तो बोला ही था गाइस कि मैं शॉटगन में बिल्कुल भी अच्छा नहीं हूँ, फिर भी ये मुझसे शॉटगन खिलाएगा। शॉटगन से कभी ये बोला नहीं था। पिछला वीडियो का व्यूज है मेरा। हाँ तो बोला था कि मैं शॉटगन और नाइफ से बहुत अच्छा खेलता हूँ। चल शुरू कर। हाँ उसको मैंने गलत बोला प्रूफ था करना है। उसको गलत प्रूफ करना मैंने है। बोला था शॉटगन से बहुत अच्छा खेलता हूँ, बहुत अच्छा। अरे यार यहाँ पर क्या शॉटगन यूज करूंगा मैं। हाँ क्या शॉटगन, ये पक्का चैट में लिखेगा शॉटगन नहीं यूज करना। ये पक्का चेंज कर देगा, शॉटगन से ये कर देगा। नहीं पर लगता है भाई ये फिर भी शॉटगन से खेलेगा पागल। मैं बोल रहा हूँ क्या हालत है यार, नहीं चलाना आता यार। कम ऑन, आई सरेंडर। कितनी गोलियां चलाएगा ये। कहाँ से? यार कैसे मारता है। अरे इसके पास स्कोप है, राइट। अरे मैंने स्कोप नहीं लगाया, शिट। आजा हाँ उसको लग रहा होगा क्या यार, ये मेरा पीछा कर रहा था। चलो चले। अरे यार शॉट में आ गया। इसके पास स्कोप है ना बहुत हार्ड। इसके पास रेड डॉट साइट है, ऑप्टिक जो। अरे यार देख लिया मेरे को। हाहा क्विक मूवमेंट बॉय। हमेशा पोजीशन चेंज करना चाहिए, क्योंकि एक ही पोजीशन में रहोगे तो ऑद्रिज को मार देगा। बस अब मरना है, क्योंकि ऑद्रिज ने मेरा पोजीशन देख लिया है। हेडशॉट, बहुत हार्ड। वो इसने कटाना यूज किया था, पक्का कटाना यूज किया था।
शायद कटाना चला गया उसका। उसने फिर से मेरा पोजीशन देख लिया, फिर से मार खाएगा या मैं मार खाऊंगा, दोनों में से कोई एक। मैं ऊपर से नहीं जा रहा हूँ। ओ भाई ओ भाई ओ भाई, नहीं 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 नहीं, नहीं बेटा। ऑब्वियसली इसका बेस में ये रिस्पॉन्ड करता है हमेशा। ब्ला ब्ला। ओह यस, दैट्स व्हाट आई वांटेड। ग्रैब साइड माय ग्रैब। कोई फुटस्टेप्स? ओके फुटस्टेप्स नहीं। अरे यार ग्राफ लाइट छोड़ दियो। और ये एकदम परफेक्ट एम कर सकता है यार, मेरे को लाल लाइट का वेट करना पड़ता है। हाँ मार पाएगा? पागल, रेंज में नहीं है फिर भी मारने का कोशिश करेगा। ओके यार बिल्कुल पसंद नहीं मुझे ये सब। वहाँ पर ट्रिप माइन है। हम लोग हारने वाले हैं, हम लोग हारने वाले हैं। मुझे उसका पोजीशन नहीं पता। ओके फुटस्टेप्स। ओके ओके कम से जाते हैं। यार भाग। हाँ भाग गया। Enemy shock RC is coming. Reloading, cover me. Enemy in sight. As expected. Frag. भागो। अभी भी हम लोग लीड में नहीं है। स्कोर लिमिट 30 है। अगर वो 30 कर तो नहीं पाएगा 3 मिनट में, पर Contact with enemy. कहाँ तू भाई मेरे, रुक जा। ओके ग्राफिक्स नाइस।
ओके Targets in sight. बहुत हार्ड भाई, नहीं मारता, बहुत हार्ड यार। हम लोग को लीड में आना है, अभी भी मैच टाइड में चल रहा है, हम लोग का हालत बहुत बुरा है। और ये कहाँ कैंप कर रहा है मुझे नहीं पता। I'm hurt. Taking the lead. यस, बहुत हार्ड। शॉकर्स को मुझे तोड़ना है, वैसे भी तो कुछ उखाड़ नहीं रहा है मुझे। Contact with enemy. हे पहले गोली चलाते हैं बच्चे। ओके आ रहा है, आ बेटा। शिट, कैंप करेंगे हम लोग, कैंप करेंगे, ही कैंप करेंगे हम Enemies लोग, jamming our radar. कैंप करेंगे। मेरे पास एक झकास कैंपिंग आइडिया है, जो है ये। चलो ग्रैब स्पाइक आ गया, अब जा। Enemy in sight. अरे यार Tied for the lead. ये चीटिंग है, ये चीटिंग है। कि क्या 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 नहीं, Contact with enemy. ये चीटिंग है। मेरे पास चाकू है, मेरे पास पिस्तौल भी नहीं है। वाह ये चीटिंग है, मैं ये मैच स्वीकार नहीं करता। अरे यार कहाँ है ये बंदा? शिट, कहाँ है? ये चीटिंग है, लास्ट में पिस्तौल यूज किया है इसने ड्रॉ करने के लिए। मैं इसे नहीं छोड़ूंगा, ये सुन नहीं सकता मेरे को। नो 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 बाबू, चीटिंग, नो नो नो। तो गाइस इस वीडियो में ऑद्रिज ने मेरे साथ चीटिंग किया, बहुत गंदा चीटिंग। बाय। इसलिए लाइक करो और बाय। कमेंट करो ऑद्रिज के खिलाफ। बाय।